दोस्तों इस लड़के की बीबी बेड पर सो रही होती है, तभी ये लड़का अपनी बीबी को डराने के लिए नीचे में खतरनाक सांप को बनाने लगता है। सबसे पहले ये बंदा काले पेंट से खतरनाक अजगर को बना लेता है। उसके बाद ये बंदा आंख को बनाने लगता है। आंख बन जाने के बाद ये बंदा सांप के पीठ पे लकीर को खींचने लगता है। उसके बाद ये लड़का सांप के पूंछ को बनाने लगता है। आगे इसकी पत्नी के साथ बहुत बुरा हो गया, पर उसे देखने से पहले मुझे मालूम है कि आप में से बहुत से लोग मकले लाइक कर देते हैं, पर पापा के लिए कौन कौन वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करेगा। भाई मैं तो ऑलरेडी कर दिया और कमेंट में पापा भी लिख दिया, लेकिन आप सबका पता नहीं। दोस्तों ये लड़की जैसे ही बिस्तर पर से उठती थी, ये सांप देख करके बहुत ही डर जाती है।